हेलो दोस्तों, आज हम 2 और 3 और 4 से एक ड्राइंग बनाने वाले हैं। पहले आपको इधर से ऐसे करना है, फिर आपको ऐसे करते हुए आपको 4 को ऐसे टच करके जाना है। ऐसे करने के बाद फिर आपको ऐसे 3 से मिला देना है, फिर ऐसे करके इसको इधर से बनाना है। फिर आपको इधर से एक आँख बनानी है और ये बना देना है इसकी चोंच। फिर आपको ऐसे इसके पंख बना देने हैं, ये ऐसे, और ये फिर ऐसे ओवल शेप का बना देना है एक। और फिर इसके अंदर भी एक ऐसा बना देना है। और इसकी फिर पैर बना देने हैं। अभी हम आपको मिलते हैं इसको कलर कर कर। अभी तो मैं फ़िलहाल इसमें ब्लू कलर कर रहा हूँ। अब मैं आपको इससे पूरा करके सो गाइस, मेरे से स्केच पेन से हो नहीं रहा था सही से, तो मैं अब ऑयल पेस्ट से कलर कर रहा हूँ। सो हेलो दोस्तों, अब हमने इसको मर्ज करने के लिए ईयरबड लिया है। इसे डिटेलिंग में मर्ज हो जाता है, देखिए एक बार। ये देखिए इससे अच्छे से मर्ज हो रहा है। हम आपको अभी करके मिलते हैं। हमारा मर्ज हो चुका है। अभी हम इसके पंख में भी कर देते हैं। अभी हम इसके पंखों में हरा कलर कर रहे हैं और आपको कमेंट भी करके बताना ये कौन सा पक्षी है। तो हेलो, मैंने अब ऑयल पेस्ट ग्रीन कर लिया है। अब मैं इसको मर्ज कर लेता हूँ। तो हमने इसको मर्ज कर लिया है ग्रीन कलर को। अब हम इसके इस जो ओवल है उसको कलर कर लेते हैं।